हेलो दोस्तों, आज मैं आपको चाय मसाला पाउडर या फिर इसे आप दूध मसाला भी बोल सकते, मसाला दूध के लिए मसाला भी बोल सकते हैं। तो मैं आपको आज बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है 10 इलायची है, काली मिर्च 1 चम्मच, 15-20 लौंग है या फिर एक टेबल स्पून भी बोल सकते हो आप। 1 टेबल स्पून लौंग, 2 इंच का बड़ा एक दालचीनी स्टिक। ये है जायफल, इससे नींद अच्छी आती है, दूध में मिला के पियो तो आधा जायफल है। ये है सौंठ का पाउडर और ये है केसर। केसर से ताकत आती है और अच्छा होता है। और ये सब तो एंटीबायोटिक, लौंग एंटीबायोटिक्स है। और जिंजर भी, आपको अगर जुकाम है, सर्दी है, जैसे आपको पता है कि मैं डेनमार्क में रहती हूँ, तो डेनमार्क बहुत कोल्ड कंट्री है और मुझे हमेशा कोल्ड होता रहता है। तो इस वजह से मैं लौंग, ये सौंठ पाउडर और काली मिर्च पाउडर और इलायची तो हमेशा ही रखती हूँ। और हमेशा ही अपने मतलब 1 वीक में 1 बार चाय पीती हूँ, तो ये बनाना पक्का है। और दूध तो मुझे रोज़ पीना होता है क्योंकि मुझे विटामिन डी की डिफिशियंसी है, तो उसके वजह से मुझे पीना ही पड़ता है। और केसर गरम रखता है शरीर को, इसलिए ये भी पीती हूँ। चलिए इसको थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। इन सब चीज़ को फ्राई करेंगे जो खड़े खड़े हैं। और केसर और सौंठ का पाउडर बाद में पीसते हुए डालेंगे, पीसने के लिए डालेंगे। तो जायफल, दालचीनी, लौंग और इलायची और काली मिर्च को अभी मैं थोड़ा रोस्ट कर लूँगी धीमी आंच पे। तो मैंने स्टार्ट कर दिया है। जैसे देख रहे हो आप, दालचीनी को मैंने अच्छे से तोड़ दिया है ताकि ये अच्छे से थोड़ा हो जाए। ये पैन में डोसा बनाने के लिए या फिर कभी पैनकेक बनाती हूँ उसके लिए, तो उसी में मैं कर रही हूँ। क्या खुशबू आ रहा है। चलिए ये हल्का सा हो गया। खुशबू आना स्टार्ट हो गया, बंद कर देती हूँ। अब इसको मैं आपको पीस के, हल्का सा ठंडा हो जाए, फिर उसके बाद मैं आपको पीस के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये पीसने के लिए मैंने जार ले लिया है। ये हल्का सा ठंडा हो गया। अब मैं इसको आवाज़ देखिए, अब मैं इसको इसमें डाल के पीस लूँगी। और उसी के साथ मैं ये और ये पूरा का पूरा 1 ग्राम है, तो ये 1 ग्राम केसर डाल दूँगी।
ये देखो मेरा चाय का मसाला रेडी है। इसको आप छान भी सकते हैं और बिना छाने भी रख सकते हैं, तो मैं बिना छाने स्टोर करके रखूँगी। ये देखिए मैं चाय का मसाला मैंने इसमें डाल दिया है। ज़्यादा मत बनाइए, कम बनाइए, या अगर आप लोग ज़्यादा हैं तो ज़्यादा बनाइए। ये एयर टाइट कंटेनर है तो इसमें मैं थोड़ा सा ही बना के रखती हूँ, छोटा सा ही है, तो आप भी बनाइए। आप जैसे दूध लेते हैं तो दूध में 1 चम्मच ये डाल लीजिए, चीनी डालिए और उसको अच्छे से मिला के पी लीजिए। आई होप आपको पसंद आएगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।